नमस्कार फ्रेंड, डीके स्ट्रीट ट्रिक में आप सभी का स्वागत है गाइज। जैसा कि आपको बता दें 10+2 का एग्ज़ाम हुआ था और उसके बाद स्टेनोग्राफर का जो एग्ज़ाम हुआ था, दोनों एग्ज़ाम का जो आपका स्किल टेस्ट यानी कि स्टेनोग्राफरी जो टेस्ट है उसका एग्ज़ाम डेट जो है शेड्यूल्ड हो चुका है गाइज। उसका एग्ज़ाम डेट आ चुका है, तो हम डिटेल में आपको बताते हैं उसका एग्ज़ाम डेट कब, ये स्टेनोग्राफर का कब है और आपका वो क्या नाम है 10+2 का जो स्किल टेस्ट होना है वो कब है। दोनों का डेट हम बताते हैं डिटेल से। पहले तो गाइज यहाँ पे आपको बता दें इसके दो नोटिफिकेशन है हमारे पास। ये देखिए इंपॉर्टेंट नोटिस एसएससी की तरफ से, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया स्टाफ सिलेक्शन कमीशन। ओके गाइज, तो ये है नोटिस स्किल टेस्ट फॉर स्टेनोग्राफर ग्रेड सी एंड डी एग्जामिनेशन 2020। तो उसके बाद गाइज जो यहाँ पे है द स्किल टेस्ट स्टेनोग्राफी टेस्ट, यानी स्किल टेस्ट को ही गाइज हम स्टेनोग्राफी टेस्ट बोलते हैं। फॉर द एलिजिबल कैंडिडेट ऑफ स्टेनोग्राफर्स ग्रेड सी एंड डी एग्जामिनेशन 2020 इज शेड्यूल्ड टू बी हेल्ड ऑन 26 जून 2022 एंड 21 जून 2022। सॉरी 20 जून 2022 एंड 21 जून गाइज, यानी दो डेट में होना है ये। 20 जून 2022 और 21 जून 2022 में आपका स्किल टेस्ट 20 और 21 जून को होना है। ये स्टेनोग्राफी टेस्ट या स्किल टेस्ट बोल सकते हैं स्टेनोग्राफर ग्रेड सी एंड डी एग्जामिनेशन के लिए। अगला पॉइंट देखते हैं गाइज क्या इंपॉर्टेंट आपके लिए हो सकता है और उसमें क्या क्या ले जाना है गाइज, पूरा डिटेल आपको हम बताने वाले हैं। तो सेकंड पॉइंट को हम आप ध्यान में रखते हैं। फर्स्ट पॉइंट में तो ये हो गया गाइज एग्ज़ाम डेट जो है 20 और 21 जून को है। किसी किसी का 20 जून को होने वाला है, किसी किसी का 21 जून का। अब आगे गाइज आता है इन दिस कंटेक्स्ट कैंडिडेट में नोट, यानी गाइज इसमें जो सेकंड पॉइंट है इसमें कैंडिडेट को बहुत ही ध्यान से समझना है क्या क्या इसमें ज़रूरत है। तो इसमें फर्स्ट पॉइंट जो है गाइज, ये फर्स्ट पॉइंट जो है ए नंबर, द प्रिंट आउट ऑफ द टाइप्ड टेक्स्ट विल नॉट बी टेकन आफ्टर द स्टेनोग्राफी स्किल टेस्ट। यानी गाइज स्टेनोग्राफी टेस्ट के दौरान जो आपको प्रिंट आउट ऑफ टाइप्ड टेक्स्ट विल नॉट बी टेकन दिया नहीं जाएगा, आपको लेना नहीं है। ठीक है, जो आप प्रिंट करेंगे उसको लेना नहीं है। अगला पॉइंट सेकंड जो है कैंडिडेट्स फॉर इंग्लिश ट्रांसक्रिप्शन यानी टाइपिंग आर एडवाइज टू चूज इंग्लिश यूएस एज देयर कीबोर्ड लेआउट। गाइज उनको चूज करने की जो ऑप्शन होगा यूएस एज द कीबोर्ड के अकॉर्डिंग होगा। सी नंबर पे जो है आपका कैंडिडेट्स फॉर हिंदी टाइपिंग आर एडवाइज टू चूज हिंदी इनस्क्रिप्ट, हिंदी कृतिदेव, हिंदी रिमिंगटोन, सीवीआई हिंदी रिमिंगटोन, गेल एज देयर कीबोर्ड लेआउट। तो गाइज आपको हिंदी चूज करने के इतने सारे ऑप्शन है, बाकी इंग्लिश जो है आपको यूएस के अकॉर्डिंग होगा। उसके बाद गाइज बात कर लेते हैं ऑप्शन नंबर डी, वीएच कैंडिडेट्स हु विल ब्रिंग देयर ब्रेल टाइपराइटर, यानी गाइज जिनको ब्रेल टाइपराइटर की ज़रूरत है, विल बी अलॉटेड एन आइसोलेटेड सीट टू अवॉइड एनी डिस्टर्बेंस टू अदर कैंडिडेट। गाइज उनको एक अलग से सीट अवेलेबल होगा जिससे किसी के द्वारा उनको डिस्टर्बेंस का सामना ना करना पड़े। अगला गाइज ई पॉइंट, द कमीशन विल प्रूव द कंप्यूटर एंड कीबोर्ड एंड शॉर्ट हैंड नोटबुक फॉर द टेस्ट, नो कैंडिडेट विल बी अलाउड टू ब्रिंग हिज हर ओन कीबोर्ड। यानी गाइज आपको वहाँ पे ही प्रोवाइड किया जाएगा, खुद सेल्फ का किसी को कीबोर्ड नहीं दिया जाएगा, इस बात का ध्यान रखना है। अगला पॉइंट एफ वाला पॉइंट जो बोल रहा है गाइज, पॉइंट नंबर एफ, कैंडिडेट विल ब्रिंग देयर ओन पेन पेंसिल शार्पनर इरेजर फॉर द टेस्ट। तो गाइज आपको पेन पेंसिल और शार्पनर इरेजर आप ला सकते हैं।
जी पॉइंट क्या बोल रहा है, कंपनसेटरी टाइम टू एलिजिबल कैंडिडेट विल ओनली बी परमिसिबल ड्यूरिंग टाइपिंग, देयर विल बी नो एनी कंपनसरी टाइम ड्यूरिंग द शॉर्ट हैंड डिक्टेंशन। तो गाइज आपको जो टाइपिंग के लिए टाइमिंग दिया जाएगा वो जो एलिजिबल आपका कैंडिडेट हैं आपके लिए एक निश्चित टाइम दिया जाएगा और उसमें शॉर्ट हैंड के दौरान वहाँ पे कोई टाइम का मेंशन नहीं होगा। अगला पॉइंट नंबर 3 देख लेते हैं गाइज, और लास्ट पॉइंट, फॉर द बेनिफिट ऑफ द कैंडिडेट्स अ डेमो लिंक फॉर स्टेनोग्राफी टेस्ट हैज बीन अपलोडेड इन द कैंडिडेट्स कॉर्नर ऑफ द वेबसाइट ऑफ द कमीशन। गाइज सीधी सी बात, ये नोटिस आज की है, आपको जो है ये एसएससी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है इस पर अपलोड कर दिए जाएंगे। आप इसको खुद से इस लिंक पर क्लिक करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद गाइज आता है एसडी अंडर सेक्रेटरी डेट 23 मई 2022। एक नोटिस ये हो गया गाइज। सेकंड नोटिस के बारे में हम बता देते हैं आपको। तो गाइज एक नोटिस ये भी है आपके लिए, जो आपके स्टेनोग्राफर और कंबाइंड हायर सेकेंडरी 10+2 दोनों के लिए है गाइज। तो यहाँ पे जो फर्स्ट नोटिस है, सेकंड नोटिस का ही है फॉर्म, बट ये यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे जो दिया है स्टेनोग्राफर, जो हम आपको ऑलरेडी बता दिए हैं 20 जून एंड 21 जून को आपको ये स्किल टेस्ट का एग्ज़ाम है। उसके बाद कंबाइंड हायर सेकेंडरी सेकंड पॉइंट पर आप देखेंगे तो 10+2 का जो लेवल का जो एग्ज़ाम था 2020 का, उसका जो स्किल टेस्ट होना वो 1 जुलाई 2022 को होना है गाइज। ये देख रहे हैं 1 जुलाई 2022 को होना है। और इसमें क्या क्या आपको ध्यान में रखना है, सेकंड पॉइंट को भी ध्यान दीजिए। जो जो आपको ध्यान रखने की बात है, द एबव शेड्यूल इज ए सब्जेक्टेड टू द प्रेवेलिंग कैंडिडेट एंड गवर्नमेंट गाइडलाइंस इशूड फ्रॉम टाइम टू टाइम रिगार्डिंग हैंडलिंग ऑफ द कोविड-19 पैंडेमिक। तो गाइस आपको कोई भी काम करना है आपको कोविड-19 को ध्यान में रखते हुए करना है। अगला पॉइंट 3 जो बोल रहा है, द कैंडिडेट्स आर एडवाइज टू विजिट द वेबसाइट ऑफ द कमीशन एट रेगुलर इंटरवल्स फॉर फर्दर अपडेट्स। गाइज अपडेट के लिए आपको ये जो ऑफिशियल वेबसाइट है एसएससी का उसको रेगुलर मतलब कंटिन्यू देखना पड़ेगा, यही बोला गया। बस इतना ही गाइज। अगर हमारा वीडियो अच्छा लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करना, और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आगे का भी अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। बाकी सारे अपडेट हम आपको पल पल की अपडेट देते रहेंगे, चाहे एसएससी हो, यूपीटीपीएससी हो, रेलवे हो। ओके गाइज, थैंक यू सो मच।